हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। स्टूडेंट्स, आज हम हरियाणा सीईटी एग्ज़ाम जो इवनिंग शिफ्ट में हुआ था 5/11/2022 को, उसे सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इवनिंग शिफ्ट का पेपर। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, ए पी एंड सी इन्वेस्टेड ₹80,000, ₹40,000 and ₹80,000 रिस्पेक्टिवली इन अ बिजनेस। ए लेफ्ट आफ्टर 6 months। इफ टोटल प्रॉफिट आफ्टर 8 months इज ₹40,050, देन वॉट इज द शेयर ऑफ बी इन द प्रॉफिट। तो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है आपका ₹8,900। क्वेश्चन नंबर 2, एक कंटेनर कंटेन्स 40 liters ऑफ मिल्क। From this container, 4 liters of milk was taken out and replaced by 4 liters of water. This process was repeated further 2 times. How much milk is left in the container? तो इसका आंसर होगा आपका 29.16 liters. Third one, A is 30% more efficient than B. How much time will they working together take to complete a job which A alone could have done in 23 days. The correct answer for question number 3 is option 4, 13 days. तो first का आपका होगा ₹8,900, option 4, second का था option 2, 29.16 liter और third का था आपका 13 दिन, option 4. क्वेश्चन नंबर 3 आप एक बार फिर देख लें। ए बी से 30% अधिक कुशल है, दोनों एक साथ काम करते हुए कार्य को पूरा करने में कितना समय लेंगे, जबकि ए अकेला उस कार्य को 23 दिन में पूरा कर सकता है। तो आंसर होगा 13 दिन, ऑप्शन 4 राइट है। क्वेश्चन नंबर 4, 6 bells कमेंस टोलिंग टुगेदर एंड टोल एट इंटरवल्स ऑफ 2, 4, 6, 8, 10 and 12 seconds respectively in 30 minutes, how many times do these 6 bells toll together? Correct answer is option 1, 15. Now question 5, LCM of 2 prime numbers x and y, x is greater than y, is 161. The value of 3y minus x is -2. Option 3 is correct. Now, question number 6. Question number 6 है आपका, if m is equal to minus 4 and n is equal to minus 2, then the value of m3 minus 3m square plus 3m plus 3n plus 3n square plus n3 is minus 126. Correct answer is minus 126. Now, seventh one, if 1 upon 3.78 is equal to 0.2689, then the value of 1 upon 0.0003718 is, correct answer hai, option 3, 2689. Option 3 is correct. Question number 8, the principal that amounts to ₹4,913 in 3 years at 6/1/4% per annum compound interest compounded annually is ₹4,096. Option 2 is correct. Now question 9, a sum was invested at simple interest at a certain rate for 3 years. Had it been invested at 1% higher rate of simple interest for the same time, it would have faced ₹5,100 more the sum is. Correct answer होगा इसका ₹1,70,000. Option 2 is correct. Now question number 10, the length of one side of a right angle triangle is twice the length of the other side and the length of hypotenuse is 10 cm. The area of the triangle is, correct answer hoga 20 cm square. Option 3 is correct. Now question 11,
In covering a certain distance, the speeds of A and B are in the ratio 3:4. A takes 30 minutes more than B to reach the destination. The time taken by A to reach the destination is 2 hours. Correct answer is 2 hours. Option 1 is right. Now question 12. The ratio of milk to water in 80 liters of a mixture is 7:3. The water in liters to be added to it make the ratio of milk to water 2:1. Answer is 4. Option 3 is right. Option 3 आपका जो है वो सही है. फिर आते हैं क्वेश्चन 13 पर. द डायमेंशंस ऑफ ए रेक्टेंगुलर फ्लोर ऑफ ए रूम व्हेन इंक्रीज्ड बाय 4 मीटर्स बिकम इन द रेशियो 4:3 एंड व्हेन डिक्रीज्ड बाय 4 मीटर्स बिकम इन द रेशियो 2:1. व्हाट आर द डायमेंशंस ऑफ द फ्लोर ऑफ द रूम. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन 3, 12 मीटर इंटू 8 मीटर. करेक्ट आंसर होगा आपका 12 मीटर इंटू 8 मीटर. नाउ क्वेश्चन 14. इफ रूट 2 इज इक्वल टू 1.4142 देन रूट 2 माइनस 1 अपॉन रूट 2 प्लस 1 इज इक्वल टू. करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन 1, 0.4142. ऑप्शन 1 इज राइट. नाउ 15th वन. If the average of ABC is M and AB plus BC plus CA is equal to 0, then the average of A square, B square, C square is. Correct answer is option 4, 3m square. 3m square इसका आंसर होगा. ऑप्शन 4 जो है वो आपका राइट है, 3m square. Now question 16. Which of the following statements is oblique R? Correct about compounds. A. It shows the properties of the constituent substances. B. The composition of each new substance is always fixed. C. The constituents can be separated only by chemical or electrochemical reactions. Choose the correct option from the codes given below. तो इसका आंसर होगा आपका A and B. Correct answer है A and B. Option 3 is right. Now 17th one. Which of the following statements is oblique R correct about the properties of a colloidal solution? A. A colloid is a heterogeneous mixture. B. The solute particles settle down when colloids are left undisturbed, hence colloids are unstable. C. Colloids are big enough to scatter a beam of light passing through it and make its path visible. Choose the correct option from the codes given below. Correct answer है आपका इसका option 4 A and C. Option 4 A and C जो है वो आपका right है. 17th का answer होगा option 4 A and C. Now 18th one. Which film won the best film on social issues award in the 68th National Film Awards under the feature films category? A. Teledanda. B. Natyam. 3. Mandela. 4th Funeral. 5th Not Attempted. Option 1 Teledanda. Option 2 Natyam. Option 3 Mandela. Option 4 Funeral. Option 5 जो है भाई आप उत्तर नहीं देना चाहते, तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्यूनरल, जो कि मराठी में थी. तो ऑप्शन 4 जो है वो आपका राइट आंसर है. नाउ क्वेश्चन नंबर 19. डेमोग्राफिक ट्रांजिशन अ कंसेप्ट डेवलप्ड बाय फ्रैंक नोटेस्टाइन इन 1945, डिस्क्राइब्ड द रिलेशनशिप बिटवीन economic development and death and birth rate. Option 4 is right. Death and birth rate. Now question 20. Which among the following will not be ordinarily considered an outcome of globalization? सामान्यतया निम्नलिखित में से किसे भूमंडलीकरण का परिणाम नहीं माना जाता है?
करेक्ट आंसर होगा इसका आपका टैरिफ बैरियर्स यानी शुल्क अवरोध। चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 21 पर। विच ऑफ द फॉलोइंग इंडस्ट्रीज हैज द मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन इन द छोटा नागपुर प्लेटू रीजन। नंबर 1 फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, नंबर 2 ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, नंबर 3 शुगर इंडस्ट्री, नंबर 4 आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, 5 नॉट अटेम्प्टेड। छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन से उद्योग अधिकांश संकेंद्रित हैं। करेक्ट आंसर होगा लोहा और इस्पात उद्योग, ऑप्शन 4 राइट है। 22वां है आपका एक नृत्य मुद्रा में नटराज की कांस्य प्रतिभा का संबंध किससे है। तो ये होगा आपका शिव, ऑप्शन 4 जो है वो आपका राइट है। क्वेश्चन नंबर 23, व्हेन इज द बिल्ट इन एक्सेप्शन इंपोर्ट एरर रेज्ड। ऑप्शन 1 इट इज रेज्ड व्हेन इन लोकल और ग्लोबल वैल्यूएबल नेम इज नॉट डिफाइंड। ऑप्शन 2 इट इज रेज्ड व्हेन द इंडेक्स और सबस्क्रिप्ट इन अ सीक्वेंस इज आउट ऑफ रेंज। ऑप्शन 3 इट इज रेज्ड व्हेन द रिक्वेस्टेड मॉड्यूल डेफिनेशन इज नॉट फाउंड। ऑप्शन 4 इट इज रेज्ड व्हेन द एंड ऑफ फाइल कंडीशन इज रीच्ड विदाउट रीडिंग एनी डाटा बाय इनपुट, 5 नॉट अटेम्प्टेड। इसका आंसर होगा ऑप्शन 3, जब पूछे गए मॉड्यूल की व्याख्या न की गई हो। क्वेश्चन 24 है आपका, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए डाटा बेस्ड मैनेजमेंट सिस्टम। करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन 2, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पर। व्हाट इज द नेम ऑफ द नेटवर्किंग टोपोलॉजी वेयर ईच कम्युनिकेटिंग डिवाइस इज कनेक्टेड टू ए सेंट्रल मोड। करेक्ट आंसर होगा स्टार टोपोलॉजी। क्या होगा? स्टार टोपोलॉजी। क्वेश्चन 26, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी मेमोरी। करेक्ट आंसर होगा रीड ओनली मेमोरी। क्या होगा? रीड ओनली मेमोरी। क्वेश्चन 27, भारत के संविधान का अनुच्छेद 395 जो संविधान का अंतिम अनुच्छेद भी है, निम्नलिखित में से किसके प्रावधान के बारे में बताता है। करेक्ट आंसर होगा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 का निरसन, रिपील ऑफ द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947। अब आते हैं क्वेश्चन 28 पर। नियति के साथ साक्षात्कार भारत की आज़ादी का एक प्रसिद्ध भाषण है जिसे भारत की संविधान सभा के निम्नलिखित में से किस सदस्य ने दिया था। वो था पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन 3 इज राइट। क्वेश्चन 29, कठोर सतहों जैसे पत्थर अथवा धातु पर उत्कीर्ण लिखाई के अध्ययन को कहते हैं पुरालेख शास्त्र, ऑप्शन 4 आपका सही है। क्वेश्चन 30, मतदाता जंक्शन का संबंध है मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा बनाई गई रेडियो श्रृंखला, ऑप्शन 1 जो है आपका, ऑप्शन 1 जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन 31, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आनी प्रत्यय से निर्मित है। तो ऑप्शन 1 शिवानी जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 32, विराम चिन्ह की दृष्टि से निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य छाटिए। वो है ऑप्शन 4, हम सब जानते हैं कि वह बुद्धिमान भी है और कुशल भी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। 33 का आंसर होगा केंदो ऋतुराज काज अवनी उसांस्लेत किथा यह ग्रीष्म की भीषण लुआर है। उपयुक्त वाक्य काव्यांश किस अलंकार का उदाहरण है? रूपक अलंकार का। तो 33 का आंसर होगा ऑप्शन 4। क्वेश्चन 34, दिए गए किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो वो हुआ है सदाचार में, ऑप्शन 4 जो है वो आपका राइट है। क्वेश्चन 35, आग के लिए उपयुक्त पर्यायवाची शब्द नहीं है, वो है अनिल, ऑप्शन 1 यहाँ पर आपका आंसर हो जाता है। क्वेश्चन 36, उद्याचल शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त वाक्यांश है, वो है सूर्योदय से पूर्व का समय, ऑप्शन 3 राइट है। क्वेश्चन 37, पुरुषोत्तम समस्त पद का विग्रह होगा पुरुषों में उत्तम, उपयुक्त समास में तत्पुरुष समास का कौन सा प्रकार है? वो है अधिकरण तत्पुरुष, ऑप्शन 2 राइट है।
38 वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए, तो वो है ऑप्शन 4 लब्ध प्रतिष्ठ। लब्ध प्रतिष्ठ। क्वेश्चन 39, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया का प्रेरणार्थक रूप दर्शाता है, वो है ऑप्शन 2 हकलाहट। नाउ क्वेश्चन 40, निम्नलिखित में से किस लोकोक्ति का भावार्थ सुसंगत नहीं है, वो है ऑप्शन 2 में बहती गंगा में हाथ धोना असंभव कार्य को संभव करना। तो ये जो है सही अर्थ नहीं है, और बाकी जो है वो बिल्कुल सही अर्थ देते हैं। काला अक्षर भैंस बराबर, इसका मतलब निरक्षर होता है। आ बैल मुझे मार, जानबूझकर विपत्ति में पड़ना, ये भी सही है। और उसके बाद जो है आपका मन चंगा तो कठौती में गंगा, यदि मन शुद्ध है तो घर में ही तीर्थाटन का फल मिल सकता है। तो ऑप्शन 1, 3, 4 सही है, ऑप्शन 2 जो है वो सुसंगत नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन 41 पर। संयुक्त वाक्य के समानाधिकरण उपवाक्यों में इनमें से किस प्रकार का संबंध नहीं पाया जाता है, वो है ऑप्शन 1 विधेयवाचक। क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प तद्भव शब्द का उदाहरण नहीं है, वो है ऑप्शन 2 भक्त। क्वेश्चन 43, मैं आपका डैश हूँ वाक्य के रिक्त स्थान के लिए कृतघ्न का सर्वाधिक उपयुक्त विलोम शब्द चुनिए, अपोजिट वर्ड, सेकंड ऑप्शन कृतज्ञ, ये आपका विलोम हो जाएगा कृतघ्न का। क्वेश्चन नंबर 44, दिए गए वाक्यों के किस विकल्प में कारक चिन्ह का सर्वाधिक उपयुक्त प्रयोग हुआ है, वो है ऑप्शन 4 बाढ़ के जल से पूरा घर डूब गया है। बाढ़ के जल से पूरा घर डूब गया है। क्वेश्चन 45, निम्नलिखित में से कौन सा संधि का एक प्रकार नहीं है, वो है समवृद्धि संधि, ऑप्शन 1 आपका राइट आंसर है। नाउ क्वेश्चन नंबर 46, रीअरेंज द फॉलोइंग पार्ट्स ऑफ ए सेंटेंस लेबल्ड एज पी क्यू आर एस टू मेक अ मीनिंगफुल सेंटेंस। पी लीव नो रिग्रेट आर, क्यू गेंड ओवर इग्नोरेंस, आर द ओनली विक्ट्रीज विच, एस दोज विच आर। तो स्टूडेंट्स, इसका आपका आंसर होगा 4th ऑप्शन आर पी एस क्यू, यानी द ओनली विक्ट्रीज विच लीव नो रिग्रेट आर दोज विच आर गेंड ओवर इग्नोरेंस। ठीक है, नेक्स्ट 47, चूज द अल्टरनेटिव विच बेस्ट एक्सप्रेसिस द गिवन सेंटेंस इन एक्टिव वॉइस, इट इज बींग रेड बाय अस। ये पैसिव वॉइस में है, हमें एक्टिव वॉइस में बनाना है। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का पैसिव वॉइस किया हुआ है, तो अब सेंटेंस बनेगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, तो हो जाएगा वी आर रीडिंग इट, क्योंकि बींग लगा हुआ था तो पता लग गया कि पैसिव वॉइस में है। एक्टिव वॉइस में इज एम आर प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आई एन जी का यूज होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, तो 3rd ऑप्शन वी आर रीडिंग इट, ये आपका सही है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ। रीड द सेंटेंस टू फाइंड आउट वेदर देर इज एनी ग्रामेटिकल मिस्टेक इन इट, मार्क द नंबर ऑफ द पार्ट विद एरर एज योर आंसर, इफ देर इज नो एरर मार्क 4। द साइंटिस्ट वॉज सीम टू बी एक्साइटेड ओवर द रिजल्ट ऑफ हिज एक्सपेरिमेंट, ऑप्शन 1 बी, ऑप्शन 2 ए, ऑप्शन 3 सी, ऑप्शन 4 नो एरर, ऑप्शन 5 नॉट अटेम्प्टेड। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ए पार्ट में जो है एरर है, द साइंटिस्ट सीम्ड होना चाहिए था, वाज सीम्ड नहीं, तो ऑप्शन 2 ए आपका राइट आंसर है। नाउ रीड द फॉलोइंग पैसेज केयरफुली एंड आंसर क्वेश्चंस 49, 50 एंड 51। पैसेज को आप केयरफुली पढ़ लें। यहाँ पर आपके साथ क्वेश्चन नंबर 49, 50, 51 डिस्कस कर लेते हैं। 49 जो है आपका, फाइंड ए वर्ड फ्रॉम द अबव पैसेज विच इज द एंटोनिम ऑफ लीगल, ऑप्शन 1 इलीगल, ऑप्शन 2 थ्रेट, ऑप्शन 3 एक्सटिंक्शन, ऑप्शन 4 फॉनल, ऑप्शन 5 नॉट अटेम्प्टेड। तो यहाँ पर इलीगल जो है वो आपका सही आंसर है, क्योंकि लीगल का जो एंटोनिम होता है वो इलीगल ही होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन 50 पर। द स्किन एंड बोन्स ऑफ टाइगर्स आर आल्सो यूज्ड इन ट्रेडिशनल मेडिसिंस, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 4 इन ट्रेडिशनल मेडिसिंस। क्वेश्चन 51, द मेजर थ्रेट टू टाइगर पॉपुलेशन इज पोचिंग फॉर ट्रेड, ऑप्शन 1 इज करेक्ट, पोचिंग फॉर ट्रेड। नाउ क्वेश्चन 52,
Which of the phrases given below should replace the phrase underlined in the following sentence to make it grammatically correct? She showed courage in advocating policies which were not common acceptability then. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर होगा कॉमनली एक्सेप्टेबल देन, कॉमन एक्सेप्टेबिलिटी देन की जगह पर होगा कॉमनली एक्सेप्टेबल देन, अंडरलाइन पार्ट है आपका कॉमन एक्सेप्टेबिलिटी देन, इसका कॉमन के साथ लगा देंगे कॉमनली और एक्सेप्टेबिलिटी का हो जाएगा एक्सेप्टेबल, ऑप्शन टू राइट है. क्वेश्चन 53, चूज द मोस्ट अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन टू फिल इन द ब्लैंक. विजिटर्स इन द गार्डन आर प्रोहिबिटेड डैश वॉकिंग ऑन द ग्रास. करेक्ट आंसर होगा फ्रॉम, प्रोहिबिटेड के बाद हमेशा फ्रॉम का यूज होता है तो फ्रॉम प्रीपोजिशन आएगा. नाउ क्वेश्चन 54, विच वन इज द करेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस. ही सेड 2 and 3 is 5. तो स्टूडेंट्स ये आपका जो है एक किस्म से जो है यूनिवर्सल ट्रूथ है, और यूनिवर्सल ट्रूथ और हैबिचुअल फैक्ट हो तो हम रिपोर्टेड स्पीच में कोई चेंज नहीं करते टेंस में, तो सिर्फ हम रिपोर्टिंग वर्ब रिपोर्टेड स्पीच को ज्वाइन करने के लिए दैट लगाएंगे, बाकी एज इट इज रहेगा. तो ही सेड दैट 2 and 3 is 5, ऑप्शन 4 करेक्ट है. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पर. फिल इन द ब्लैंक विद द मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन गिवन बिलो. ही वॉज एडवाइज्ड एज द सेमिनार विदाउट प्रिपेरेशन. उसको ये एडवाइज किया गया था कि वो सेमिनार को बिना प्रिपेरेशन के अटेंड नहीं करे, तो नॉट टू अटेंड होगा. ही वॉज एडवाइज नॉट टू अटेंड द सेमिनार विदाउट प्रिपेरेशन, ऑप्शन 3 सही है. क्वेश्चन 56, चूज द अल्टरनेटिव विच बेस्ट एक्सप्रेसेस द मीनिंग ऑफ द अंडरलाइंड idiom. ही हैड ए हेयर ब्रेड्थ एस्केप फ्रॉम द एक्सीडेंट. हेयर ब्रेड्थ का मतलब होता है बाल बाल बचना, तो उसको होगा नैरो, ऑप्शन 4 नैरो राइट है. नाउ 57, लाइफ हिस्ट्री ऑफ ए मैन रिटन बाय हिमसेल्फ इज कॉल्ड. लाइफ हिस्ट्री मैन की जो स्वयं के द्वारा लिखी जाती है उसको कहते हैं ऑटोबायोग्राफी, ऑप्शन 4 राइट है. नाउ नेक्स्ट वन 58, सिलेक्ट द वर्ड दैट इज मोस्ट सिमिलर इन मीनिंग टू द गिवन वर्ड. गिवन वर्ड है प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का मतलब होता है नीरस, तो इसका सिमिलर मीनिंग हो जाएगा अनइंस्पायरिंग, ऑप्शन 3 राइट है. नाउ 59, फाइंड आउट द करेक्टली स्पेल्ड वर्ड. करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको फाइंड आउट करना है, वो है थिसोरस का जो क्या स्पेलिंग होगी वो देखना है आपको, पता होनी चाहिए. THESAURUS ये होती है थिसोरस की स्पेलिंग, ऑप्शन 1 राइट है. नेक्स्ट है आपका फिर करेक्टली स्पेल्ड वर्ड फाइंड आउट करना है. प्रिटेंशियसनेस का जो है आपको करेक्ट वर्ड जो है यहाँ फाइंड आउट करना है, तो प्रिटेंशियसनेस की स्पेलिंग होती है स्टूडेंट्स PRETENTIOUSNEESS. ध्यान रखें PRETENTIOUSNEESS ये होता है प्रिटेंशियसनेस, तो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है आपका ऑप्शन 4. क्वेश्चन 61, हरियाणा में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई. वो ही 1979 में, ऑप्शन 3 सही है. क्वेश्चन 62, हरियाणा के किस जिले में सरस्वती शुगर मिल स्थित है. वो है यमुनानगर में, ऑप्शन 1 सही है. क्वेश्चन 63, हरियाणा का राज्य पशु कौन सा है. वो है काला हिरण, ऑप्शन 4 सही है. फिर क्वेश्चन नंबर 64, किस किले को हरियाणा के मुख्य द्वार के नाम से जाना जाता है. वो है बहादुरगढ़ का किला, ऑप्शन 4 सही है. क्वेश्चन 65, हरियाणा डैश के लगभग 300 मील उत्तर में स्थित है. तो वो है कर्क रेखा, ऑप्शन 3 आपका राइट है. नाउ क्वेश्चन 66, हरियाणा में होम रूल आंदोलन के प्रचार का श्रेय जाता है पंडित नेकी राम शर्मा को, ऑप्शन 4 सही है. क्वेश्चन नंबर 67, निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है. शेख चिल्ली का मकबरा, ऑप्शन 1 जो है वो सही है. क्वेश्चन 68, निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य रूप का निष्पादन पुरुषों द्वारा नहीं किया जाता है. वो है लूर, ऑप्शन 3 यहाँ पर आपका आंसर हो जाता है. क्वेश्चन नंबर 69, पंडित लक्ष्मीचंद का जन्म हरियाणा के निम्नलिखित में से किस गांव में हुआ था. वो हुआ था जंती कला में, ऑप्शन 1 आपका सही है. क्वेश्चन 70, हांसी में स्थित तथा पृथ्वीराज चौहान द्वारा बनाए गए असीगढ़ के किले का निर्माण किस सदी में हुआ. वो हुआ 12वीं सदी में, ऑप्शन 3 राइट है. क्वेश्चन 71, हरियाणा के किस जिले में साक्षरता दर सबसे अधिक है. वो है गुरुग्राम में, ऑप्शन 4 राइट है.
क्वेश्चन 72, 31 दिसंबर 2017 के दिन हरियाणा में प्रारंभ की गई BBY योजना का विस्तृत रूप क्या है? वो है भावांतर भरपाई योजना, ऑप्शन वन सही है। 73, हरियाणा में किस वर्ष प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना का शुभारंभ हुआ? वो हुआ 2013 में, ऑप्शन चार आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 74, हरियाणा में प्रति व्यक्ति बिजली की खपत वर्ष 2020-21 तक बढ़कर कितनी हो गई? वो हो गई 1805.45 यूनिट, ऑप्शन फोर सही है। क्वेश्चन 75, हरियाणा राज्य बजट के वित्तीय वर्ष 2022-23 में कुल बजट का कितना प्रतिशत पुलिस क्षेत्र में व्यय के लिए निर्धारित किया गया है? वो है 6.2%, ऑप्शन वन सही है। क्वेश्चन 76, रोहतक का सोरी बाजार हरियाणा का सबसे बड़ा कपड़ा बाजार है, तो ऑप्शन थ्री कपड़ा सही है। क्वेश्चन 77, 1958 में हुए राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक लाने वाले पहले कुश्तीबाज कौन है? वो है लीला राम सांगवान, ऑप्शन टू सही है। क्वेश्चन 78, निम्नलिखित में से हरियाणा के किस व्यक्तित्व को विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में 2022 का पद्मश्री सम्मान प्रदान किया गया? मोतीलाल मदान, ऑप्शन वन आपका राइट आंसर है। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पर, हरियाणा में रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल, ऑप्शन फोर राइट है। क्वेश्चन 80, भैंस की किस प्रजाति को ब्लैक गोल्ड ऑफ हरियाणा कहा जाता है? वो कहा जाता है मोरा को, ऑप्शन टू मोरा जो है वो सही है। 1913 में पंजाब उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त पहले भारतीय कौन थे? वो थे गोपाल सिंह, ऑप्शन वन आपका राइट है। 82, हरियाणा राज्य के पहले वित्त आयोग का गठन कब हुआ? वो हुआ 15 अक्टूबर 1994 को, ऑप्शन टू राइट है। 83, एम के गांधी को पलवल रेलवे स्टेशन से किस दिन गिरफ्तार किया गया जब वे रोलेट एक्ट का विरोध करने पंजाब जा रहे थे? 10 अप्रैल 1919 को, ऑप्शन वन आपका सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 84 पर, हरियाणा के जिले महेंद्रगढ़ का प्राचीन नाम क्या है? वो है कानोट, ऑप्शन वन इज राइट। नाउ क्वेश्चन 85, शिवालिक की पहाड़ियां हरियाणा के किस जिले में नहीं पाई जाती हैं? वो है सिरसा, शिवालिक की पहाड़ियां हरियाणा के सिरसा जिले में नहीं पाई जाती हैं, ऑप्शन टू राइट है। क्वेश्चन नंबर 86 करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थ्री, ओनली वन एंड टू फॉलो, ओनली वन एंड टू फॉलो। क्वेश्चन नंबर 87 करेक्ट आंसर होगा आपका डिवीजन, ऑप्शन फोर आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 88 करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन वन अंकल यानी चाचा। क्वेश्चन नंबर 89 करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थ्री, 4197, ऑप्शन थ्री आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन 90 करेक्ट आंसर होगा ₹60, ऑप्शन टू इज राइट 60। नाउ क्वेश्चन 91 करेक्ट आंसर होगा जो आपको यहाँ पर गिवन वर्ड है, फाइंड आउट द वर्ड विच कैनॉट बी फॉर्म्ड बाई यूजिंग द लेटर्स ऑफ द गिवन वर्ड। गिवन वर्ड वेरीफाइड है तो जिससे जो वर्ड नहीं बन सकता, जैसे मान लो वो हो गया फ्रेंड, क्योंकि आप देखेंगे एंड एन तो है ही नहीं इसमें, तो फ्रेंड्स जो है वो जो है वर्ड फॉर्म्ड नहीं हो सकता बाई यूजिंग द लेटर्स ऑफ द गिवन वर्ड, तो ऑप्शन टू यहाँ पर आपका राइट आंसर है। नाउ क्वेश्चन 92, इन ए सर्टेन कोड लैंग्वेज डी एफ जी एच जे इज रिटन एज एफ एच आई जे आई जे एल, हाउ इज ऑडिट रिटन इन दैट कोड। तो उसमें ऑडिट जो है उस कोड लैंग्वेज में लिखा जाएगा CWFKV, ऑप्शन फोर आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 93, सिलेक्ट द कम्बिनेशन ऑफ नंबर सो दैट द लेटर्स अरेंज अकॉर्डिंगली विल फॉर्म ए मीनिंगफुल वर्ड। तो ये होगा आपका ऑप्शन फोर, 6, 4, 3, 1, 2, 5, ऑप्शन फोर सही है। नाउ 94, फाइंड द ऑड वन आउट, फर्स्ट है इंडियन ओशन, सेकंड अरेबियन सी, थर्ड बे ऑफ बंगाल, फोर्थ पैसिफिक ओशन, फाइव नॉट अटेम्प्टेड। तो करेक्ट आंसर होगा आपका इसका प्रशांत महासागर, क्या होगा प्रशांत महासागर। नाउ क्वेश्चन 95, चूज द करेक्ट ऑप्शन इन विच द वर्ड्स आर रिलेटेड इन द सेम वे
as in the given pair of words. Singer, chorus. Option 1, artist paint. Option 2, robber's lute. Option 3, flowers bouquet. Option 4, musician song. 5, not attempted. तो यहाँ पर आपका जो है होगा ऑप्शन 3, पुष्प, और यहाँ पर गुलदस्ता जो है, फ्लावर्स बुके जो है वो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर. नाउ क्वेश्चन 96. चूज द करेक्ट ऑप्शन विच इज रिलेटेड एज गिवन. 11, 120, 25, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 624. ऑप्शन 2 आपका राइट है. नाउ क्वेश्चन 97. ए बी सी डी ई एंड एफ आर सिटिंग इन ए सर्कल फेसिंग द सेंटर. D is on the immediate right of B and B is not the immediate neighbor of F. C is between A and D. Who are the neighbors of F? तो ये होगा A and E. Option 4 आपका right है. Now question 98. All the hard work done by you at your workplace is hijacked by one of your colleagues who is a good friend of yours. You will, तो इसका answer होगा continue hard work as hard work always pays. परिश्रम करना जारी रखेंगे क्योंकि परिश्रम का परिणाम सदैव अच्छा होता है. ऑप्शन 1 आपका सही है. नाउ क्वेश्चन 99. फाइंड द वैल्यू ऑफ पी इन द सीरीज. तो सीरीज जो गिवन है उसमें जो पी की जो वैल्यू है वो होगी आपकी 1/27. ऑप्शन 3 इज राइट. नाउ क्वेश्चन नंबर 100. चूज द मिसिंग नंबर फ्रॉम द गिवन ऑप्शंस that will complete the number series. 55, 56, 58, 61, 65, तो अब आएगा 70. ऑप्शन 3 यहाँ पर राइट आंसर है. तो स्टूडेंट्स आज हमने जो है हरियाणा CET एग्ज़ाम जो 5/11/2022 को इवनिंग शिफ्ट में हुआ है उसका कंप्लीट पेपर सॉल्व किया. पूरी आंसर की हम आपके लिए लेकर आए. यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक यू.